जानवरों के गजब कारनामे देखने के लिए रेडी हो जाओ। नंबर 1, अब इस ड्रामेबाज डॉगी की हरकत देखकर आप भी यही कहेंगे। नंबर 2, अब इस मंकी को देखिए जरा। नंबर 3, अब इस कुत्ते को देखो जरा, जो कछुए को देखकर भौंक रहा था, तभी वहाँ पे एक घोड़ा आ जाता है। फिर देखो क्या हुआ।